أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم الحمد لله رب العالمين ہم لوگ یہاں پر جمع ہوئے ہیں قرآن کا سلسلہ وار ترجمہ پڑھنے کے لیے اور ساتھ اس کی جو ہے وہ مختصر سی تشریح انشاءاللہ جو ہے ہم کریں گے ایسا ہے کہ آج کیونکہ الحمدللہ ہماری پہلی سیٹنگ ہے تو ہم لوگ یہ کریں گے کہ شروع کرنے سے پہلے ایک مختصر سا تعارف کیا ہوتا ہے اور ہمارا قرآن سے کیا تعلق ہے. تو سب سے پہلے تو یہ چیز جو عام ہے اور ہم سب کو پتہ ہے کہ قرآن کے بارے میں ہمارا کیا عقیدہ ہے. تو ہم سب جانتے ہیں کہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. صرف ایک مثال دینے کے لیے بات سمجھانے کے لیے مثال دے رہا ہوں کہ کلام وہ ہوتا ہے جو آپ بولتے ہیں. جیسے میں بول رہا ہوں اور جو میرے منہ سے الفاظ نکل رہے ہیں جیسے میرا کلام ہے, ویسے ہی یہ اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہیں, اللہ تعالیٰ کا کلام ہے جو اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا. تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. دوسری بات یہ کہ یہ کلام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے. یہ بات بھی ہر مسلمان کے عقیدے کا حصہ ہے قرآن کے بارے میں. اور تیسری بات قرآن کے بارے میں جو ہم سب جانتے ہیں اور سب ہم سب کے عقیدے کا حصہ ہے وہ یہ ہے کہ قرآن منو ان کل کا کل جیسا نازل ہوا ویسے کا ویسا محفوظ ہے. اس میں کوئی ایک لفظ کی, ایک اعراب کی, ایک نقطے کی, اعراب اور نقطے تو بعد میں لگائے گئے ہیں لیکن سمجھانے کے لیے, کہ اس کے بھی زبر زیر پیش کی بھی اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے اور نہ ہی کوئی کر سکتا ہے. اب جیسے جیسے ہم آگے چلیں گے کہ ویسے ویسے اس پہ بات کرتے جائیں گے, کیونکہ اگر ہم صرف اسی پہ بات کریں گے تو یہ اتنا لمبا موضوع ہے کہ آپ اسی پہ ہی اگر 10 لیکچرز بھی کر لیں تو یہ کم ہے, کیونکہ بہرحال قرآن کی ایک اپنی عظمت ہے, قرآن کا ایک اپنا معیار ہے. اب دوسری بات, قرآن کی اصل عظمت کیا ہے, جو قرآن کی اصل بڑائی ہے, جس وجہ سے قرآن کی امپورٹنس ہے وہ کیا ہے. اب آپ دیکھیں کہ اس معاملے میں آپ بہت سارے لوگوں کی باتیں سنیں گے. کوئی کہتا ہے کہ اس کی اصل عظمت یہ ہے کہ اس میں لاجک ہے, کوئی کہتا ہے جذبات ہیں, کوئی کہے گا اس میں سائنٹیفک ڈسکوریز بھی ہیں, کوئی کہے گا یہ اس کی بات کرتا ہے, کوئی اس کی بات کرتا ہے. اب اس بات کو اگر ہم ایسے سمجھیں کہ ہمیں جو شخص سب سے زیادہ محبوب ہو, ہماری والدہ ہو سکتی ہیں, ہمارے والد ہو سکتے ہیں, ہمارے بچے ہو سکتے ہیں, جو شخص ہمیں سب سے زیادہ محبوب ہو, ہمیں اس کی وہ چیز سب سے زیادہ محبوب ہوگی جو اس سے تعلق رکھتی ہوگی. تو یہ قرآن اللہ تعالیٰ کا کلام ہے ہمارے لیے. تو اس بات کو یعنی اس قرآن کو اللہ تعالیٰ کا کلام ہونے کی وجہ سے ساری عظمت حاصل ہے, باقی ساری چیزیں سیکنڈری میں. ہمارے لیے اس قرآن کا مقام, اس کا درجہ, اس کی عزت, اس کی عظمت اس لیے ہونی چاہیے کہ یہ اس رب العالمین کی طرف سے ہے جس نے ہمیں تخلیق کیا, جس نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا اور پھر ایسے نہیں چھوڑ دیا بلکہ اپنا کلام ہمارے لیے اتارا, اپنی ہدایات ہمارے لیے بھیجیں. تو اس قرآن کی اصل عظمت یہ ہے کہ یہ قرآن رب العالمین کا کلام ہے, اس کی بات ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم تک پہنچائی ہے. اور اس کا جو اس کی جو تاثیر ہے وہ کیسی ہے, اس کے بارے میں سورہ حشر 59 سورت ہے قرآن کی, اور آیت نمبر 21 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, کہ اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر نازل کرتے اتارتے تو تم دیکھتے کہ اللہ کے خوف سے وہ پہاڑ پھٹ پڑتا ہے. یعنی کہ آپ اس قرآن کی, اس کلام کی عظمت کا اندازہ اس چیز سے لگائیں کہ یہ اتنی بڑی ذمہ داری, اتنا بڑی بات, اتنا بڑا ایک جو ہے ہماری زندگی میں اور آپ کی زندگی میں اس کا مقام ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اگر یہ کسی پہاڑ پر نازل کیا جاتا تو وہ پہاڑ اس کتاب نہ لا سکتا. تو یہ ہے اس قرآن کی عظمت, یہ ہے اس قرآن کی بات. اگلی بات, اصل قرآن کون سا ہے. ہم لوگ عموماً ہے نا, ہمارے پاس کتنی ساری کاپیز ہیں, کسی کے پاس کوئی کاپی ہے, کسی کے پاس کسی کمپنی کا ہے, کسی کے پاس کسی کمپنی کا ہے. اصل قرآن کون سا ہے,
तो ये भी हर मुसलमान के अकीदे का हिस्सा है कि असल कुरान लोहे महफूज पर है और हमारे पास बिल्कुल वैसे की वैसी मिनवान उसकी जो कॉपी है वो हमारे पास लिखी हुई मौजूद, जो पहले तो लिखना भी बड़ा काम होता था। तो ये भी हमारे लिए समझना चाहिए, ये भी हमारे लिए समझना बहुत ज़रूरी है। सूरह बुरूज अल्लाह ताला फरमाता है 21 और 22 आयत में, बल हुआ कुरान मजीद फी लौह महफूज, बल्कि ये कुरान बड़ी बुजुर्गी वाला है और लोहे महफूज में है। अब ये लोहे महफूज में जो कुरान है वो हम तक कैसे पहुंचा, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे अता किया गया? उसकी तीन सूरतें हैं। दो सूरतों के लिए लफ्ज़ वही इस्तेमाल किया जाता है, मारूफ के कौन लेकर आए, कौन से फरिश्ते लेकर आए अल्लाह ताला की तरफ से ये कलाम? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। तो एक वही की सूरत ये हुई कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आते थे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता देते कि भाई अल्लाह ताला ने ये वही आपकी तरफ की है। दूसरी सूरत ये थी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे मुबारक पर, दिल पर डायरेक्ट ये कुरान उतरता था और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चल जाता था कि भाई वही नाजिल हो रही है और ये अल्लाह ताला की तरफ से। ये तो हो गए तीन, दो। तीसरा अगर कोई गैस करना चाहे, तीसरा है जी, वही का लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वराउल हिजाब का लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा पर गए, मेराज का वाक़ हुआ ना, वहाँ पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सूरह बकरा की आखिरी दो आयात इनायत की गई। सिर्फ वो एक्सेप्शन है आखिरी दो आयात, उसके अलावा बाकी पूरे का पूरा कुरान इन दो सूरतों में से किसी एक सूरत में है, या हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम लेकर आए या फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डायरेक्ट दिया गया। अब यहाँ पर एक और बात कि कुरान के नाजिल होने के भी दो दर्जे हैं, एक है इंजाल और एक है तंजील। इंजाल और तंजील क्या होता है? इंजाल वो चीज़ होती है, या इंजाल तब अरबी में इस्तेमाल किया जाता है जब कोई चीज़ एकदम उतरती है, और तंजील मतलब जो आहिस्ता आहिस्ता आता है। तो हम लोग जो पढ़ते हैं ना, औदु बिल्लाहि मिनश्शैतान रजीम, इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र, इन्ना अनज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र, कि ये कुरान नाजिल किया गया लैलतुल क़द्र में। कहाँ पे नाजिल किया गया? लोहे महफूज से पहले आसमान पर ये कुरान नाजिल किया गया, पूरे का पूरा। जो आज हमारे पास कुरान जिस तरतीब में मौजूद है, इसी तरतीब में पूरे का पूरा कुरान लोहे महफूज से आसमानी दुनिया पर नाजिल किया गया। उसके बाद वहाँ से जैसे जैसे ज़रूरत पड़ती गई, वैसे वैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला वो कुरान अता करता गया। अगली बात आई कि अब ये जो है ना, मैं आपसे फिर अर्ज़ कर दूँ कि मैं इन बातों की तफसील में नहीं जा रहा हूँ, क्योंकि ये तफसील आपको मुझसे अच्छी बताने वाले बहुत सारे मिल जाएंगे, और हमारा मकसद भी यहाँ पर जमा होने का ये नहीं है ना इन तफासील में जाना, क्योंकि ये तो बहुत लंबी तफासील है। तो हम यहाँ पर सिर्फ वो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन को टच करते हुए जा रहे हैं कि जो आगे तर्जुमा पढ़ने में हमारे लिए आसानी रहेगी हमें, यानी कि अगर रेफरेंस देना होगा तो हमें पता होगा कि हम इस पर बात पहले कराएं। अगली बात जी, कुरान का ज़माना नुज़ूल और कुरान का अर्ज़ नुज़ूल, यानी कौन सी जगह पर नाजिल हुआ। तो हम सब जानते हैं कि कुरान कितने साल में? 23 साल, ल्यूनर कैलेंडर कमरी हिसाब से 23 साल में नाजिल हुआ है, चांद के सालों के हिसाब से देखें, और अगर शमसी हिसाब से देखें तो 22 ईयर्स, 22 साल का अरसा बनता है कि पूरे का पूरा कुरान जो है इस अरसे में नाजिल हुआ। और कहाँ पे नाजिल हुआ, इसके बारे में बहुत सारी बातें आती हैं, लेकिन अगर हम उन सारी बातों का खुलासा करें, और जिस बात पे मुत्तफिक हैं मुफस्सरीन और उलमा, वो तकरीबन इस बात पर सारे ही मुत्तफिक हैं कि ये पूरे का पूरा कुरान जो है वो अर्ज़ हिजाज में नाजिल हुआ, सऊदीया नहीं, अर्ज़ हिजाज, जो उस वक्त की अर्ज़ हिजाज होती थी उस वक्त में, ये उसमें नाजिल हुआ। अगली बात, कुरान की महफूजियत, जैसे हमने बात की कि हमारे अकीदे का हिस्सा है, तो कुरान पूरे का पूरा महफूज है, इसका ज़िम्मा किसने लिया? इसका ज़िम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया। अल्लाह ताला फरमाता है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि बेशक हमने इस ज़िक्र को उतारा है, हमने इस कुरान को उतारा है, और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। और हम देखते हैं कि आज 1400 साल बाद भी आज तक जो भी कुरान के या इस्लाम के दुश्मन हैं, वो कुरान पर उसकी महफूजियत के मामले में
कोई बात नहीं कर सके। देखिए एक तो होती है कि इंसान कुछ भी उल फलूल बात करता रहता है, आप वो किसी के मुंह पे ताला नहीं लगा सकते। हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि फैक्ट्स जो आप जिस चीज उस बात को जिसको आप साबित कर सकें अकली और मंतकी रूह से, वो आज तक कुरान की महफूजियत पर कोई बात नहीं उठाई जा सकती। अगली बात, कुरान की ज़ुबान कौन सी है। अब यहाँ पर भी हम सब जानते हैं कि कुरान अल्लाह ताला खुद फरमाता है हामीम बल किताबिल मुबीन इन्ना जालनाहु कुरआनन अरबियन लअल्लकुम ताकिलून, के हामीम हुरूफ़ मुक़त्तआत कसम है, बल किताबिल मुबीन कसम है इस किताब की जो खोल कर बयान करने वाली है। तो एक बात तो समझ आई कि कुरान की ज़ुबान वो है जो बात को खोल कर बयान करती है। और अगली इन्ना जालनाहु कुरआनन अरबियन, बेशक हमने बनाया है इस कुरान को अरबी में लअल्लकुम ताकिलून, ताकि तुम समझ सको। तो कुरान की ज़ुबान जो है वो अरबी है, और अरबी भी कैसी, जो फसीह है, बलीग है, वाज़े, खुली, सलीस, साफ ज़ुबान है। और उस वक्त जो उस वक्त की ज़ुबान थी, जारी बात है ये भी हमारे लिए एक बहुत समझनी ज़रूरी है बात, कि उस वक्त जो कुरान के मुखातिब अव्वल थे वो कौन थे, वो अरब थे। उस वक्त के हिजाज के जो बदू थे, जो वहाँ के बदू होते हैं, जो वहाँ के बड़े ट्राइबल एरियाज़ के पुराने रहने वाले हों, जो वहाँ के गांव वगैरह के हों, जिनके गांव तो अब लफ्ज़ आया लेकिन समझाने के लिए, उनकी ज़ुबान में आप ये समझे कि मोस्टली कुरान जो है वो उनकी ज़ुबान में नाजिल हो। अगली बात, कुरान का उसलूब कलाम क्या है, कि कुरान जो अपनी बात पेश करता है वो कुरान की बात किस फॉर्म में है, किस चीज़ में, यानी कि किस किस्म की फॉर्म है उसके। तो एक बात उस पर तो हम सब मुत्तफिक हैं कि कुरान जो है वो क्या नहीं है, कुरान शेर नहीं है किसी भी सूरत में। ये बात मुत्तफिक है कि कुरान शेर नहीं है, और उस वक्त के शोरा ने भी और आज के शोरा भी इस बात को तस्लीम करते हैं। दूसरी बात ये कि कुरान एक आम मानी में किताब नहीं है, आम मानी में जैसे हमारे पास मुख्तलिफ किताबें होती हैं ना, कोई ज्योग्राफी की किताब है, कोई हिस्ट्री की किताब है, कोई फलानी किताब है, कोई कुरान उस मानी में किताब नहीं, बल्कि एक लिखी हुई शय के मानी में किताब है। क्योंकि बहरहाल कवर टू कवर हमारे पास मौजूद है, और जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी नाजिल हुई तो उस वक्त भी सहाबा किराम इस पर लिखते थे, इसको लिखते थे, कोई पत्तों पर लिखता था, कोई हड्डियों पर लिखता था, कोई जिसको भी जहाँ पर जो भी मैसर आ जाए कोई उस पर लिखता था, चमड़े वगैरह पर। तो ये उस माने में लिखी हुई किताब तो है, लेकिन ये आम माने में एक आम किताब के माने में किताब नहीं। और जो इसका उसलूब कलाम है, जो इसका तरीका है अप्रोच का, कुरान जो अपने मुखातिब को अप्रोच करता है वो सिर्फ लॉजिक या अकल पर नहीं करता, वो मौजूद है, लेकिन कुरान की अप्रोच इंसान की फितरत पर है, और इंसान की फितरत को जगाने के लिए कुरान इंसान के जज्बात को ललकारता है, इंसान के जज्बात को झंझोड़ता है। और जज्बात को किस तरह झंझोड़ा जाता है, अब जो मैं आपके सामने बात बयान कर रहा हूँ इसमें आप देख रहे होंगे कि हम एक बात करते हैं, उसको बीच में रोकते हैं, फिर उसकी एक्सप्लेनेशन के लिए दूसरी बात करते हैं, वो ख़त्म करने के बाद फिर जहाँ से सिलसिला कलाम छोड़ा होता था फिर वहाँ से दोबारा आ जाता है। यानी मेरी जो बात है, एक समझाने के लिए बता रहा हूँ, मेरी बात ऐसी नहीं है कि मैं आपको एक स्टोरी सुना रहा हूँ कि पहले एक वाक़या फिर दूसरा फिर तीसरा। इसी तरह कुरान का मामला है कि कुरान जो है वो खुतबे की सूरत में है, ये अल्लाह ताला के खुतबात हैं, गोया ये खुतबात इलाहिया हैं, खुतबात इलाहिया का मजमूआ है ये कुरान, के अल्लाह ताला ने जिसके ज़रिए से इंसान को मुखातिब किया, इंसान जिस फितरत पर पैदा हुआ उस फितरत की तरफ इंसान की रहनुमाई फरमाई, और इंसान को इसकी तरफ तवज्जो दिलाई कि भई आप अपनी अकल भी इस्तेमाल करो, क्या तुम देखते नहीं हो, क्या तुम शऊर नहीं रखते, क्या तुम्हें समझ नहीं आता है, इन आसमानों को देखो, ज़मीन को देखो, अपने इर्द गिर्द देखो। अब ये सारी चीज़ें सिर्फ अकल पर महमूल नहीं हो सकती। हम उसकी मिसाल अगर आपको यूँ दें, अगर मैं उसकी मिसाल यूँ दूँ कि हम देखें कि अगर सिर्फ अकल पर बात की जाए तो एक इंसान को अपने बच्चे की अच्छी से अच्छी परवरिश करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि उसे क्या पता है कि बड़ा होकर बच्चा उसकी टेक केयर करेगा कि नहीं करेगा। इसी तरह एक इंसान को अपने बूढ़े वालदेन की भी खिदमत करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्या ज़रूरत, वो बूढ़े हो गए, जो उन्होंने करना था कर लिया, और जो उन्होंने किया वो कोई एहसान तो नहीं किया, उनके माँ बाप ने भी उनके साथ ये किया। अगर आप अकल पर महमूल करेंगे, लॉजिक पर महमूल करेंगे, तो बहुत सारी चीज़ों से हाथ धोने पड़ जाएंगे।
लेकिन अगर हम अकल के साथ साथ जज्बात पर भी बात रखें तो फिर बात जो है वो कुछ बैलेंस होती नजर आएगी। अच्छा, यहां पर मैं एक चीज और की तरफ इशारा कर दूं। इंसान दो चीजों का मरकब है, दो चीजों से बना है। एक हमारी ये बॉडी जो मिट्टी, पानी, मिनरल्स, एक्स वाई जेड चीजें जो भी जमीन में पाई जाती हैं उससे बनी। इसीलिए इस बॉडी की, इस जिस्म की जरूरियात कहां से पूरी होती हैं? सारी जमीन से पूरी होती है। ऐसे ही है ना, आपने जो भी खाना है, पीना है, पहनना है, आपके जिस्म के लिए जो भी चाहिए वो आपको इस जमीन से मिलेगा। दूसरी हमारे अंदर क्या चीज है? दूसरी हमारे अंदर है अल्लाह ताला की तरफ से वदीयत की गई रूह। वो कहां से आई है? वो अल्लाह ताला की तरफ से आई। जो चीज अल्लाह ताला की तरफ से आएगी उस चीज में अल्लाह ताला की पहचान मौजूद होगी, उस चीज में अल्लाह ताला की तरफ से फितरत सलीमा, साफ फितरत जो है वो वदीयत कर दी गई है, रख दी गई होगी। इसीलिए वो बड़ी मशहूर हदीस है ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बच्चा जो है वो फितरत पर पैदा होता है, फिर उसके माँ बाप उसे मजूसी या ईसाई या जो भी है वो बना देते। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत। तो ये जो फितरत पर बच्चा पैदा होता है, जब तक उस बच्चे की फितरत आलूदा नहीं होती, वो बच्चा जो है बिल्कुल फितरी अपनी वालदैन से भी मोहब्बत करता है, अपनी जो ख्वाहिशात हैं उनका भी इजहार करता है, उसे जो तकलीफ है वो भी अपने सामने, अपने वालदैन के सामने रखता है, बगैर लगी लपटी रखे बिल्कुल साफ। और जैसे जैसे उसे इस दुनियादारी की समझ आनी शुरू हो जाती है, ये चीज़ें बदलनी शुरू हो जाती हैं। बिल्कुल यही मामला इंसान का है कि जब तक इंसान अपनी फितरत को आलूदा नहीं होने देता, जो शैतान की सबसे एक्सट्रीम कोशिश रहती है, तब तक इंसान अपनी फितरत में अल्लाह ताला की पहचान को कहीं ना कहीं पाता रहता है, पहचानता रहता है। ये हो ही नहीं सकता कि ना हो। अब इस फितरत के साथ जब वो बड़ा होता है और अपनी अकल को उसी फितरत पर परवरिश देता है, तो उसकी अकल भी परवर्ट नहीं होती, आलूदा नहीं होती, उसकी अकल में भी परवर्जन नहीं आती। इन दो चीजों के साथ जब इंसान की परवरिश की जाती है, अब यहां पर एक चीज और कर दूं कि इसको आगे बढ़ाने से बात को पहले एक और चीज आपके सामने क्लियर कर दूं कि जैसे मैंने अभी कहा कि जरूरतें जिस्म की जो है वो तो जमीन से पूरी हो गई, रूह की जरूरत पूरी करने के लिए अल्लाह ताला ने ये कुरान हमारे पास भेजा। जमीन की चीजें जमीन से आई, आसमान की चीज आसमान से नाजिल हुई। और आप इसीलिए देखें कि जो शख्स सिर्फ इस जिस्म की अच्छाई में, इसको खूबसूरत बनाने में सारा अपना काम जो है वो दुनिया में, अपनी दुनिया अच्छी करने में लग जाता है, तो क्या होता है? दुनिया मिल जाती है उसको। इंसान जिस चीज़ की कोशिश करता है अल्लाह ताला वो उसे दे देता है। लेकिन जब वो अपनी रूहानियत पर, अपने अपने रब के ताल्लुकात पर तवज्जो नहीं देता, तो वहां से उसका क्या हाल होता है? वो ऐसा डिस्कनेक्ट होता है कि उसके बाद अच्छाई और बुराई क्या है उसका तमीज अगर हो भी तो वो खत्म होनी शुरू हो जाती है। उसके ताल्लुकात लोगों के साथ अच्छाई और बुराई की बजाय फायदे और नुकसान की बिना पर शुरू हो जाएंगे। इंसान दूसरों को अपने से कमतर और बरतर समझना शुरू कर देगा। और इंसान जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है हमारे माशरे में, जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है कि हमारे जो इज्तमाई मामलात हैं, हमारे जो इकोनॉमिकल मामलात हैं, हमारे जो सोशल मामलात हैं, इंसान उसके अंदर अल्लाह ताला की तरफ से हिदायत को यकसर भुला देता है। उसकी सबसे बड़ी मिसाल, मैं शराब का कारोबार करना चाहता हूँ, मैं यूरोप में रहता हूँ या अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कहीं भी, और मैं शराब का कारोबार करना चाहता हूँ। वॉट गुड रीज़न आई हैव कि मैं वो काम ना करूँ? अगर मेरे पास अपने रब के साथ कनेक्शन नहीं है तो मेरे पास कोई रीज़न नहीं है कि मैं कहूँ जी ये काम अच्छा है या बुरा। भाई वो काम है, हज़ारों लाखों लोग पीने वाले हैं, अच्छी खासी उससे इनकम जनरेट होती है, मेरे पैसे बनते हैं, मैं उससे अपने बच्चों की, अपने घर वालों की परवरिश करता हूँ। हाँ, कुछ पैसे जो हैं मैं उससे वो चैरिटी में भी ज़कात तो नहीं कहना चाहिए, चैरिटी में भी दे देता हूँ। जब इंसान की तवज्जो इस तरफ होगी तो मामलात इस तरफ चलने शुरू हो जाएंगे। और आपकी रूह क्या है, जो आपकी रूहानियत है वो क्या है? वो आपको कहती है कि भाई ये दुनिया में तो तुम आए हो, इसको इतना ही इस्तेमाल करो जितनी ज़रूरत है, बाकी अपनी एनर्जी
बाकी अपने सोर्सेज, अपनी जवानी, अपना वक्त, अपना इल्म कहाँ खर्च करो? अल्लाह ताला के दीन के लिए खर्च करो। देखिए यहाँ पे मैं आपको एक बात मैं आपको और बताता हूँ, एक फ़र्क क्या है। एक है दीन के साथ ताल्लुक अपनी ज़ात के लिए, वो सबका है। वो जो शख्स किसी भी दीन से ताल्लुक रखता है ना, उसका भी अपनी ज़ात के लिए दीन से ताल्लुक ज़रूर है। बरकत, रहमत, रिस्क, बच्चे, एक्स वाई जेड, कारोबार, पैसा, ये सब इसके लिए दीन की। भाई ये तो हर दीन में पक्का है, यानी कि आपको इससे कोई मना नहीं करता, आप ये करें। लेकिन यहां पर जो ताल्लुक अपने रब के साथ मिसिंग होता है वो ये होता है कि आपको अपने जो आपके रब ने आपको दीन दिया है उसके लिए आप कितना कुछ कर रहे हो। आज अगर हम एक जनरल देखें हमारे दीन का, जो हाल तो नहीं कहना चाहिए लेकिन हमारे दीन का जो एक कॉन्सेप्ट लोगों के अंदर रह गया, वो क्या रह गया कि आप इतनी मर्तबा ये पढ़ो तो ये हो जाएगा, अगर आप बीमार हो तो इतनी मर्तबा ये पढ़ लो, अगर आपका बच्चा शरारती है तो आप यूं कर लो, अगर आपके रिस्क में बरकत नहीं हो रही है तो आप यूं कर लो, आप सारा यही है ना। इससे अगर कोई एक स्टेप ऊपर आएगा तो वो क्या करेगा? वो ये कहेगा जी मैं इबादत में बड़ा पक्का हो जाऊँ और वो सारा हो जाऊँ, इसकी वजह से ये हो जाएगा। अब जो इससे ऊपर एक तीसरा स्टेप है जो अमली हिदायत कुरान देता है, वो बिल्कुल मिसिंग। और वो अमली हिदायत के मिस होने की क्या वजह है कि आज हमारे मुआशरे में कुरान की तालीमात, मैं कुरान बार बार कह रहा हूं, कुरान की तालीमात बिल्कुल मिसिंग है। आज अगर हम देखें तो वो हाफिज या वो हाफिज साहब जिन्होंने कुरान हिफ्ज किया हुआ है बचपन से और वो तरावियां भी पढ़ाते हैं, बच्चों को कुरान भी पढ़ाते हैं, अगर हम उन हाफिज साहब से पूछें, उनकी उम्र 30-35 साल होगी, आप उनसे ये पूछें कि हाफिज साहब क्या आपने इस कुरान का तर्जमा पढ़ा है अलहम से लेकर वन्नास तक, शायद ही कोई हाफिज साहब हों जो आपको इसका जवाब दे सकते। आज हम अपने मुआशरे के एक स्टूडेंट से जो मास्टर्स और एमफिल और पीएचडी तक भी पढ़ जाता है, आप वो तो खैर मैंने बहुत ज़्यादा बता दिया, 12वीं और ग्रेजुएशन वाले से आप पूछ लें कि क्या कभी अलहम से लेकर वन्नास तक तर्जुमा अभी तफसीर की बात नहीं हो रही, कभी पढ़ा है? कोई जवाब नहीं मिलेगा। मैं यूनिवर्सिटी में था और मैंने ये सवाल किया था तो बड़ा अफसोस हुआ मुझे इसके जवाब। इससे क्या जाहिर होता है, बल्कि एक चीज और आपके सामने रखूं, एक साहब मेरे ख्याल से वो शायद अपनी उम्र की 7 दिहाइयां देख चुके, 70 साल से तजावुज है उनकी उम्र, मैंने उनसे ये सवाल किया कुरान के तर्जुमे का, जाहिर मुझे पता था उन्होंने नहीं पढ़ा, मैंने उनसे वजह पूछनी चाहिए, उन्होंने कोई वजह नहीं बताई, मैंने कहा सर वजह मैं आपको बता, उन्होंने कहा जी बताएं, मैंने कहा ये वजह है कि एक इंसान कुरान का तर्जुमा इसलिए नहीं पढ़ता, वो कहते इसमें क्या होगा, कुछ अच्छी बातें होंगी, ये करो ये नहीं करो, नमाज पढ़ो, रोज़ा रखो, हज करो, इस वक्त जाओ, यहाँ पे जाओ, इसको खाओ, ये मत खाओ, यही होगा ना, इसके अलावा और कुरान में क्या होना है। और आज अगर हम अपने अंदर झांकें तो हम कुरान को इसके अलावा क्या पाते हैं? कुछ भी नहीं। हम यही समझते हैं बस यही है कुरान कि भाई ये करो ये ना करो, ऐसे करो ऐसे ना करो, ये नमाज पढ़ो, रोजा ऐसे रखो, रोजा उसको खोलो, यू नो नो। अब इसकी इसकी वजह से होता क्या है? इसकी वजह से होता है ये कि इंसान कहते हैं ये किताब जो है ना दिस इज नो गुड, ये किसी यूज की नहीं है, इसको साइड पर रखो। अब हम वो किताब उठाते हैं जिसमें हमें बिजनेस करने के तरीके हैं, छोटे सरमाए से बड़ा बिजनेस कैसे किया जाता है, इंसान पानी की तरह उस किताब को पी जाए, क्यों? फौरी फायदा नजर आ रहा है। अब ये कुरान ना पढ़ने की वजह या कुरान ना पढ़ने का रीजन ये किसके सर जाती है बात? ये उन तमाम लोगों के सर जाती है बात, वो तमाम लोग इसके जिम्मेदार हैं जो अपने आप को दीन का ठेकेदार कहते हैं, जो ये समझते हैं कि हम हैं लोगों को दीन पहुंचाने वाले, हमने लोगों को प्रेजेंट करना है कि क्या दीन है, क्या इस्लाम है। दीन तो खैर कुल कहते हैं, मजहब इस्तेमाल करते हैं लोग। ये एक बहुत बड़ा मसला है हमारा कि हम लोगों के अंदर, हम लोग जो दो चीज़ों का मरकब है, एक हमारा जिस्म और एक हमारी रूह, इस जिस्म के लिए हम लोग बहुत कुछ करते हैं। बेसिकली अगर देखा जाए तो इस दीन के जरिए से हम इस जिस्म को ही अल्लाह ताला की जहन्नुम की आग से बचाने के लिए कोशिश करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला के लिए दीन के लिए काम करने का जो एलिमेंट है, जो काम है, वो बिल्कुल मिसिंग है।
अगर अभी यहाँ पर हम अपने आप से सवाल करें, मुझे उसका जवाब नहीं चाहिए, अगर हम अपने आप से सवाल करें कि अल्लाह ताला का दीन है क्या, ऐसी कौन सी इतनी बड़ी बात है क्या जो अल्लाह ताला ने 114 सूरतें नाजिल कर दी, 6000 से ज़्यादा इस कुरान में आयात अल्लाह ताला ने नाजिल कर दी, कौन सी चीज़ें थी वो, इसका जवाब बहुत बड़ा मुश्किल होगा। अगर आप 10 बंदों से पूछेंगे तो आपको 10 मुख्तलिफ जवाब मिलेंगे। और इसके ऑन द कॉन्ट्रेरी, इसके बरक्स अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी की जितनी तालीम और तरबियत और तबलीग की वो किसकी थी, कुरान की थी। कुरान के ज़रिए लोगों को अपनी तरफ बुलाते थे, दीन की तरफ बुलाते थे, अल्लाह की तरफ बुलाते थे। सहाबा की ज़िंदगी में तब्दीली कुरान के ज़रिए से लेकर आए। अब हम लोग एक और बड़ा जो जुल्म करते हैं दीन के साथ, वो ये करते हैं कि हम लोग जितनी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ज़ाइल की अहादीस है वो निकाल लेते हैं, तरबियत का जो कुरान का मवाद है उसको एक साइड पर, पता ही नहीं है दरअसल। मैं इस पर किसी को तो वो नहीं करूँगा, किसी को कसूरवार नहीं ठहराऊँगा, लेकिन ये मसला होता है कि पता ही नहीं होता है कि जो हम लोग फ़ज़ाइल की अहादीस पढ़ रहे हैं इसके पीछे कुरान का कॉन्टेक्स्ट क्या है। यानी मैं आपको इसकी दूसरी मिसाल देता हूँ कि एक बिजनेस मैन एक बड़े ऊंचे मर्तबे बिजनेस पे पहुंच गया, यानी अपना बिजनेस कह रहे हैं, बड़े ऊंचे मर्तबे पे पहुंच गया अपने बिजनेस में, उसका लाखों करोड़ों अरबों का बिजनेस है। अब हम लोग जब उस बिजनेस मैन के बारे में बात करते हैं तो हम उसके लाखों करोड़ों बिजनेस की तो बात करते हैं, लेकिन हम उसके उन दिनों को ही ना याद रखें कि किन जिस मुश्किलों से, सहूबतों से, जिम्मेदारियों से, कितनी मेहनत करके वो वहां तक पहुंचता, तो ये तो बड़ी ज्यादती है ना। तो वो एक जो सुनने वाला है या जो एक समझने वाला है वो ये समझेगा कि यार शायद ऊपर से यहीं पे टपका है, इसने इसके लिए कोई मेहनत की नहीं है। और बिल्कुल यही मामला दीन के साथ होता है कि हम लोग ये समझते हैं, बल्कि एक एक जनरल कॉन्सेप्ट हमारे दीन के बारे में ये दिया जाता है कि यार बस आप ये करते रहो जो कर रहे हो, इतनी दफ़ा ये पढ़ो, इतनी दफ़ा ये पढ़ो, यूँ करो, यूँ करो, यूँ करो, और एक ना एक दिन आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। भाई जब आप अपनी ज़िंदगी को बदलने के लिए मेहनत ही नहीं करोगे, इस किताब से फ़ायदा ही नहीं उठाओगे जो हमारे लिए आई है, तो कैसे बदलेगी ज़िंदगी। बहरहाल बात जो है वो हो गई, हम खुतबे की बात कर रहे थे कि कुरान का जो उसलूब है वो खुतबे का है, डिवाइन कलेक्शन ऑफ ओरेशंस ऑफ अल्लाह ताला। और खुतबे में जैसे मैंने अभी आपके सामने जज्बात के साथ ये बात की है, खुतबे में इस किस्म की बात की जाती है। अच्छा, कुरान व्हाट इज़ इट मेड ऑफ, कुरान किस चीज़ पर मबनी है, यानी कि कुरान के अंदर क्या क्या है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो कुरान की सबसे बड़ी तकसीम थी वो हिज्ब की थी, जिसे अहज़ाब कहा जाता है, 7 अहज़ाब हैं, उससे छोटी सूरतों की और उससे छोटी आयात की। तो बेसिकली आयत जो है वो सबसे छोटा यूनिट है, जब आयात मिलती हैं तो सूरत बनती है, और जब सूरतें मिलती हैं तो हिज्ब बनते हैं ना, 7 अहज़ाब हैं, और ज़ाहिर बात है 7 अहज़ाब पर कुरान मबनी है। कुरान की आयात, इन पर कोई इख्तलाफ नहीं है कि कुरान की आयात कौन सी हैं, इस पर कोई इख्तलाफ नहीं है। कुरान की आयात कितनी है इस पर इख्तलाफ है। वो एक इख्तलाफ की वजह तो यही है कि कुछ उलमा के नज़दीक कुरान जो है वो सूरतों का हिस्सा है, कुछ के नज़दीक नहीं है। कुछ के नज़दीक यह है कि जो आयत है, मतलब कई आयतों के बारे में, अब तफसील में जैसे मैंने पहले जाने का मौका नहीं है, कि कुछ आयतों के बारे में यह है कि ये आयत एक है या दो है, तो इसकी वजह से कुरान की जो आयात हैं वो 6000 प्लस हैं, कुछ 6200 समथिंग बताता है, कुछ 6666 बताते हैं। बहरहाल कुरान की सूरतें 114 हैं, हिज्ब 7 हैं। अगर हम लोग सूरह फातिहा को दिबाचे के तौर पर एक साइड पर रख दें तो पहली मंजिल में 3 सूरतें हैं, दूसरी मंजिल में 5, तीसरी मंजिल में 7, चौथी मंजिल में 9, पांचवी मंजिल में 11, छठी मंजिल में 13, ये ऐसे दो दो के हिसाब से बढ़ती जाती हैं, 3, 5, 7, 9, 11, 13। और इसके बाद जो सातवीं मंजिल है उसमें 65 सूरतें। कुरान की तरतीब, आयत कहाँ पर कौन सी आएगी, कितनी लंबी होगी, कितनी छोटी होगी, सूरत कहाँ से शुरू होगी, कहाँ ख़त्म होगी, किस सूरत की जगह कुरान में कौन सी है, ये सारी बातें तौकीफ़ी हैं। तौकीफ़ी से मुराद ये है कि ये सारी बातें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताने पर महमूल हैं, इसमें किसी आलम का, किसी मुफस्सिर का, किसी का कोई किरदार नहीं है। कौन सा हिज्ब कहाँ से शुरू होता है, कहाँ पर ख़त्म होता है, ये सारी चीज़ें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई हैं, इस पर किसी आलम का कोई कुछ नहीं है। अलबत्ता जो रुकू और पारे हैं वो
ना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मौजूद थे और ना सहाबा के ज़माने में जो है इसकी तकसीम मौजूद थी। ये ताबईन के ज़माने में किया गया, हिजाज बिन यूसुफ़ के ज़माने में किया गया कि हिजाज बिन यूसुफ़ ने जो है वो कुरान पर एराब भी लगवाए, उसके रुकू भी बनाए और 30 पारों में तकसीम भी किया। मतलब कि जबर ज़ेर ज़बर ज़ेर पेश नुक्ते तनवीन क्या है मद्दे वगैरह, पहले सादा होता था, पहले सादा होता था, पहले नुक्ते भी नहीं होते थे। अगला मरहला तदवीन, कुरान को जमा लिखा कैसे गया, जमा कैसे किया गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में कुरान की तदवीन हो चुकी थी। तदवीन से मुराद के कुरान जमा करके कैसा था, क्या था, एक यानी कि ये सबको पता लग चुका था कि कुरान की पहली सूरत अलहम है, दूसरी सूरत बकरा है, तीसरी सूरत अल इमरान है, चौथी सूरत निसा है, आखिरी सूरत वन्नास है, उससे पहले सूरत फलक है, उससे पहले सूरत, ये सारी बातें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में तय हो चुकी थी। क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रमज़ान में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ दौरा किया करते थे कुरान का, तो ये बातें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ही पक्की हो चुकी थी कि सूरतें कितनी हैं, सूरतों की तादाद कितनी है, आयात जो हैं वो कौन सी कहाँ पर है, इस चीज़ों के बारे में कोई इश्काल नहीं था। अलबत्ता कुरान एक किताब की सूरत में मौजूद नहीं था, किताब की सूरत में कवर टू कवर जिसे कहा जाता है वो कुरान मौजूद नहीं था। वो कब हुआ? वो हज़रत अबू बकर के ज़माने में किया गया, जब जंग यमामा हुई तो उसमें बहुत सारे हुफाज शहीद हो गए, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये मशवरा दिया कि भाई ऐसा है कि अगर ऐसे ही जंगे होती रहीं और हुफाज शहीद होते रहे तो कहीं ऐसा ना हो कि कुरान जो है वो किसी मुश्किल में आ जाए, यानी हम लोगों को कुरान जमा करने में या पढ़ने में कोई मुश्किल हो, कॉमन सेंस लॉजिक है। अब जब ये बात हज़रत उमर ने हज़रत अबू बकर के सामने पेश की तो हज़रत अबू बकर पहले इस पर बड़े हिचकिचाए, उन्होंने कहा कि भाई एक काम जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में नहीं किया मैं कैसे करूँ। आप देखें कि सहाबा कितने सेंसिटिव थे दीन के मामले में। उन्होंने कहा भाई जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये काम नहीं किया है तो मैं तो नहीं कर सकता ये काम। लेकिन फिर हुआ ये कि जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ज़ोर दिया तो उन्होंने सहाबा को बुलाया, मशवरा किया और फिर इस नतीजे पर पहुँचे कि ये काम बहरहाल हो जाना चाहिए। उसके बाद इस को अपना कुरान को जमा किया गया, हुफाज मौजूद थे, जिसके पास जो आयात मौजूद थी, जैसे पहले मैंने जिक्र किया कि कोई चमड़ों पर लिखता था, कोई पत्तों पर लिखता था, कोई हड्डियों पर, उन सब को जमा किया गया, हुफाज को जमा किया गया और हज़रत ज़ैद बिन साबित को ये ज़िम्मेदारी दी गई कि आप, और उनके साथ एक टीम बनाई गई कि आपने कुरान को कवर टू कवर लिखना है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कातिबे वही भी रहे, ठीक, तो यहाँ तक ये हो गया। और इस तरह हज़रत अबू बकर के ज़माने में कुरान किताबत की गई, लिखा गया, कवर टू कवर जमा हो गया। और फिर हज़रत उस्मान के ज़माने में आपने सुना होगा कि जब वो कुरान की बहुत सारी प्रॉब्लम्स होने लगी, कोई कहता था कि इसकी तजवीद ये है, कोई कहता था इसका जो है वो मखरज ये है, कोई कहता था इसका ये है, तो फिर उस वक्त क्योंकि बहुत ज़्यादा फैल गया था दीन जो है वो बहुत ज़्यादा फैल गया था इस्लाम, तो फिर हज़रत उस्मान ने जो है दोबारा वो उसको रिवाइव किया, उन्होंने सारे सहाबा को जमा किया, हुफाज़ को जमा किया, कातिबे वहीयों को जमा किया, कुरान की जो है वो उसे आप ये कहें कि स्टैंडर्डाइज़ किया, उसकी 7 कॉपीज़ बनवाई और वो मुख्तलिफ बड़े जो उस वक्त इस्लाम के 7 बड़े शहर थे, यानी जो मुसलमानों ने कंकर किए हुए थे, जो ले लिए थे, जो 7 बड़े शहर थे वहाँ पर वो कॉपीज़ रखवा दी। और ये काम जो है वो हज़रत उस्मान के ज़माने में हुआ, अलबत्ता जो पहली बार लिखने का काम है वो हज़रत अबू बकर के ज़माने में किया गया। अब आते हैं जी कि कुरान का मौजू क्या है, कुरान का मौजू क्या है, सब जानते हैं कुरान का मौजू है हिदायत। किसकी हिदायत? इंसान की हिदायत। वो इंसान चाहे किसी भी दीन से ताल्लुक रखता हो, वो इंसान चाहे किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता हो, किसी भी नेशनैलिटी से ताल्लुक रखता हो, कुरान उसके लिए हिदायत है। उसकी कुछ शराइत हैं, वो जब हम सूरह बकरा शुरू करेंगे अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह हुदल लिलमुत्तकीन तो उसमें इसकी बात आएगी, लेकिन यहाँ पर ये बात समझनी बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला फरमाता है शाहरु रमादान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरआनु हुदल लिन्नास, जैसे अभी भाजन ने कहा कि हुदल लिन्नास लोगों के लिए हिदायत है, वबय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान, कि ये रमज़ान में ये कुरान नाजिल किया गया जो लोगों के लिए हिदायत है और इसमें हिदायत की वाज़ेह दलीलें। मैं बयान कर देता हूँ शॉर्ट में, थोड़ा सा कर देता हूँ, ज़रूरी है। देखिए हिदायत जो है ना वो दो किस्म की होती है,
ایک ہوتی ہے انسان کی فکری ہدایت، جسے جس کا تعلق انسان کے عقیدے اور ایمانیات سے ہوتا ہے. بھئی جیسے میں نے پہلے بات کی تھی کہ جو انسان اپنی فطرت پر رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت کے اندر اپنی پہچان ودیت کر دی ہے. تو جو انسان فطرت پہ رہتا ہے چاہے اسے کوئی یہ بتانے والا نہ بھی ہو کہ کوئی اللہ ہے، تو وہ اپنی عقل اور فہم سے اس بات تک پہنچ جاتا ہے کہ کوئی نہ کوئی رب ہے، کوئی نہ کوئی خالق ہے، الا یہ کہ کوئی ڈھیٹ ہو جائے، ورنہ اس بات سے جنرلی کوئی انکار نہیں کرتا کہ کوئی رب ہے. جب وہ اس بات پہ پہنچ گیا کہ کوئی رب ہے اور میں پیدا ہوا ہوں، تو وہ اس بات پر بھی نیچرلی پہنچ جاتا ہے کہ اس زندگی نے ایک نہ ایک دن ختم ہو جانا. یہ دو چیزیں تو پکی، یعنی کہ اس سے کوئی چاہے کتنا بھی بڑا فلسفر ہو یا کتنا بھی بڑا جاہل ہو، ان دو باتوں سے انکار نہیں کر سکتا. اب اس کے بعد رہ جاتا ہے بیچ کی زندگی، آپ کی زندگی پیدا ہونے سے لے کے موت تک کا جو ٹائم ہے، یہ والی زندگی. اب اس میں بھی جو جنرل شر اور خیر ہے وہ انسان کے اندر موجود ہے. کسی کے ساتھ جھوٹ بولنا بری بات ہے، سب جانتے ہیں. غیبت کرنا بری بات ہے، آپ کسی بھی دنیا کے کونے میں چلے جائیں یہ برائی ہے. چوری کرنا بری بات ہے، کسی کی عزت پہ اچھالنا بری بات ہے، قتل کرنا، ڈاکہ ڈالنا، یہ جتنی چیزیں ہیں جنرلی جو بری ہیں وہ ہر دین میں بری ہیں. انسان ان چیزوں پر اگر اس کے پاس وہی موجود نہ بھی ہو تو پہنچ جاتا. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ سلیم الفطرت اور سلیم العقل اور سلیم القلب انسان، یہاں تک تو پرابلم نہیں ہوتی ہے. جنرلی پرابلم ہوتی ہے اس میں بھی تھوڑی بہت کہ بھئی یہ خیر ہے یا نہیں ہے، وہ کئی بار انسان تجربے سے سیکھتا ہے، کئی بار کسی کے تجربے سے سیکھتا ہے. لیکن جو آپ کی عملی رہنمائی ہے اس کے لیے آپ اپنی عقل استعمال نہیں کر سکتے. مثلا مرد اور عورت کے حقوق عقل پر نہیں پرکھ سکتے آپ، کیونکہ عورت کے حقوق مردوں سے مختلف ہیں. یہاں میں کم یا زیادہ کی بات نہیں کر رہا ہوں، بھئی اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کو ایک جیسا بنایا، آلموسٹ ایک جیسا بنایا، لیکن ذمہ داریاں بالکل مختلف ہیں. اب آپ مرد ہوتے ہوئے یا ایک عورت عورت ہوتے ہوئے نہ مرد کی ذمہ داری کو سمجھ سکتی ہے، نہ مرد مرد ہوتے ہوئے عورت کی ذمہ داری کو سمجھ سکتا ہے. دیکھیں ہم مردوں کے معاشرے میں مردوں کے لیے اصول تشخیص دے سکتے ہیں، بھئی ہم سب مرد ہیں نا، ہم جانتے ہیں کیا ہو سکتا ہے کیا نہیں ہو سکتا ہے، کیا پرائیڈ ہے کیا نہیں ہے کیا ہے. اس طرح عورتیں عورتوں کے لیے دے سکتے ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ مردوں مردوں کا اور عورتوں عورتوں کا نہیں چلتا ہے. دین میں انڈیویجوالٹی کا کنسیپٹ نہیں ہے. انڈیویجوالٹی یعنی یکسانیت، یا جسے کہیں گے کہ ایکتا کا کنسیپٹ نہیں ہے. ہمارے دین میں ہمیشہ ڈویلٹی پائی جاتی ہے، فیملی پائی جاتی ہے، اور فیملی میں ہمیشہ ایک مرد اور ایک عورت ہوتا ہے، الا یہ کہ کوئی امریکہ کی کسی فضول ریاست میں رہتا ہو. ورنہ دین میں فیملی ایک مرد اور ایک عورت، ایک ہسبینڈ اور ایک وائف پر بیس کرتی ہے. اب ان میاں بیوی کے حقوق کیا ہوں گے اگر انسان عقل پہ پرکھے گا؟ تو صرف اور صرف فتنہ اور فساد ہی پیدا ہوگا. اور ہم دیکھتے ہیں، یعنی کہ یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں، کہ آج کے دور میں سب سے بڑا پرابلم میاں اور بیوی کا کیا ہوتا ہے؟ وہ کہتی ہے جی تم میرے ساتھ یہ کرتے ہو، وہ کہتا ہے جی تم میرے ساتھ یہ کرتی ہو، وہ کہتا ہے تم یوں نہیں کرتے ہو، وہ کہتے تم یوں نہیں کرتے ہو. ایسے ہی اب اس کو سالو کرنے کے لیے ایک سمپل سا اصول لے آیا جائے کہ بھئی نہ تمہاری نہ میری، یہ اللہ تعالیٰ کے احکامات ہیں، جو اس میں صحیح ہے وہ میرے لیے بھی صحیح ہے، جو اس میں غلط ہے وہ میرے لیے بھی غلط. کوئی جھگڑا رہے گا؟ اللہ اللہ تو خیر چلے. کبھی کسی نے پیش کیا یہ حل؟ ہمارے مسلمان اسلامی جمہوریہ پاکستان کاروبار، میں اور بھجن کاروبار کرتے ہیں، ہم کیسے طے کریں گے؟ عقل کی بنیاد پہ طے کریں گے؟ ہو سکتا ہے میرے پاس 100 روپے ہیں لیکن بھاجن کے پاس 1 لاکھ کا آئیڈیا ہے، ہو سکتا ہے تمہارے پاس ہے لیکن میرے پاس اس کے 1000 طریقے، تمہارے پاس گاڑی ہے میرے پاس اس کو یوز کرنے کے 1000 طریقے ہیں. کون زیادہ امپورٹنٹ ہے، 1000 طریقے ہیں یا 1 گاڑی؟ ہم دونوں کے پاس اپنے اپنے دلائل ہوں گے. 100 روپے والا کہے گا 100 روپے امپورٹنٹ ہے، آئیڈیا والا کہے گا آئیڈیا امپورٹنٹ ہے، گاڑی والا کہے گا گاڑی امپورٹنٹ ہے، طریقے والا کہے گا طریقہ. ایسے ہی ہے نا آپ تو اس میں اب یہاں پر کیا ضرورت ہے ہمیں؟ اب یہاں پر وہ ڈیوائن ریولیوشن، اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کے احکامات کی، اللہ تعالیٰ کی رہنمائی کی ضرورت ہے.
اسی طرح اور بھی بہت سی چیزیں جن کی ہمیں ضرورت ہے. تو قرآن ہمارے لیے ایک فکری ہدایت پیش کرتا ہے, عقیدہ کیا ہے, رب کون ہے, رب کو کیسے پہچاننا ہے, کیسے ماننا ہے. آپ اس دنیا میں آئے ہو تو کیوں آئے ہو, اور آپ کا آپ کے رب کے ساتھ کیا تعلق ہے. اس چیز کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے, لیکن ان چیزوں کو کل بھی نہیں سمجھا جا سکتا. ان چیزوں کو سمجھنے کے بعد اب یہ قرآن آپ کی رہنمائی کرتا ہے کہ بھئی یہ آپ کو سمجھ میں آ گئی, آپ کا رب کون ہے, آپ کا آپ کے رب کے ساتھ کیا تعلق ہے, آپ نے اپنی زندگی اپنے رب کے تابع ہو کے گزارنی ہے, اور گزارنا کیا ہے. اب جب آپ صبح آنکھ کھولتے ہیں تب سے لے کے رات کو دوبارہ سونے تک, یا انسان کے پیدا ہونے سے لے کے آنکھ بند ہونے تک, موت تک, انسان نے کن کن چیزوں سے کہاں کہاں کیسے ڈیل کرنا ہے, اللہ تعالیٰ نے تمام رہنمائی اس کی فرما دی. اور اس میں بات اس طرف سے, اس میں جتنی چیزیں ہیں وہ تمام کی تمام شامل ہیں. تو انسان کی ہدایت ہے قرآن کا موضوع. اللہ تعالیٰ نے جیسے کہا ہے ہدل للمتقین, ہدل للناس, ہدم ربہم, ہدل للمؤمنین, ہدم و رحمت للمؤمنین. تو یہ جو ہے قرآن کی بات ہوگی. اور اب اس میں ایک چیز اور ایڈ کر دوں, امپورٹنٹ ہے. علم دو قسم کے ہوتے ہیں ہمارے, جو انسان حاصل کرتا ہے وہ دو قسم کے علم. ایک آپ کا علم ہے اس فزیکل ورلڈ اور اس فزیکل وجود کے لیے, جیوگرافی, ہسٹری, کیمسٹری, میتھس, بایو, سٹیٹ, ایکس, وائی, زیڈ, صحیح. ایک آپ کا وہ علم ہے جو آپ کے حواس اور آپ کی عقل سے مبرہ ہے, فرشتوں پر ایمان, قیامت پر ایمان, عالم برزخ, انبیاء, آپ اس کو عقل پر نہیں پرکھ سکتے. اگر آپ کا فزیکل علم اس اسپریچول علم کے بغیر ہوگا تو آپ کا یہ فزیکل علم آپ کو خیر کی بجائے شر کی طرف لے کر جائے گا. آپ آج دیکھ لیں کہ وہ معاشرے جہاں پر اللہ تعالیٰ کو سائیڈ پہ کر دیا گیا ہے, ان معاشروں کی اخلاقی تباہی کہاں تک پہنچ چکی ہے. مجھے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ان کے جو فیملی میٹرز ہیں, جو فیملی میاں بیوی کے تعلقات ہیں, ان کا کیا حال ہے, باپ کے بچوں سے کیسے تعلق ہیں, ماں کے بچوں سے کیا تعلق ہیں, بچے بوڑھے ماں باپ کے ساتھ کیا کرتے ہیں, اس معاشرے میں کس کی عزت کتنی محفوظ ہے, یہ باتیں کیوں. کیونکہ جب انہوں نے اپنی ساری انرجی اس دنیاوی علوم کے لیے مختص کر دی تو دنیاوی علوم میں وہ رائز کر گئے وداؤٹ اینی ڈاؤٹ. آج اس دنیا میں ٹیکنالوجی پہ کس کی حکومت ہے, ہم سب جانتے ہیں کس کی حکومت ہے. آج اس دنیا میں سب سے زیادہ ایڈوانس جو ہے دنیاوی معاملات میں کون ہے, ہم سب جانتے ہیں کون. لیکن اس کے برعکس آج بھی آپ دیکھیں کہ اسلامی معاشرے میں گو کہ ہمارے پاس وہ ٹیکنالوجی, ہمارے پاس وہ والی چیزیں موجود نہیں, لیکن اس کے باوجود بھی آج محبت سب سے زیادہ ہمیں ہی پائی جاتی ہے ایک دوسرے کے ساتھ. ایک دوسرے کے ساتھ اخلاص, چیریٹی, زکوٰۃ جسے کہا جاتا ہے, عبادات کا سسٹم, اس کی وجہ کیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ چاہے جو ہے نا وہ ضد کے طور پر ہوا ہے کہ ہمارے یہاں آج بھی لوگوں نے دین کی یہ والی اخلاقی اقدار, عملی معاملات تو موسٹلی چھوڑے ہوئے ہیں لیکن اخلاقی اقدار آج بھی مضبوطی سے پکڑی ہوئی ہیں, چاہے غیرت کے نام پہ پکڑی ہوئی ہیں, لیکن اس کا فائدہ ہے, اسے انکار نہیں کر سکتے. ہمارے آج بھی آپ دیکھیں ہمارے محلوں میں کوئی غیر آ جائے تو 10 والے پوچھنا ہوگا کتنے ہیں, کیا چاہیے, کون ہو تم, کیوں بیٹھے ہو یہاں پہ, ایسا ہی ہے. میں نے کہا کہ وہ جب آپ دین کی کوئی بھی چیز تھام کے رکھیں گے, چاہے چھوٹے لیول پر ہی کریں گے, فائدہ ہے اس کا, نقصان نہیں ہوگا اس کا. اور دوسری طرف اگر آپ اپنے علم, فزیکل علم جو دنیاوی علوم ہے, صرف اس میں اپنے آپ کو جڑ دیں گے, اور جو آپ کا دینی علم ہے اس کے ذریعے سے اس علم کو پرکھیں گے نہیں, تو کیا ہوگا, تو پھر وہ علم آپ کے لیے خیر کی بجائے شر کا کام دے گا. اور آخری بات اس کے ضمن میں جو میں قرآن کے ضمن میں کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن کی یہ ساری باتیں بیان کرنے کے بعد قرآن اب پیش کرتا ہے چیلنج. لے جی قرآن کہتا ہے کہ یہ بھی یہ بھی یہ بھی یہ بھی یہ بھی یہ بھی مانتے ہو, بندہ کہتا ہے یہ نہیں مانتا, کوئی بات نہیں, اپنی دلیل پیش کرو, چلو پھر تمہارے پاس کیا ہے وہ لے آؤ, ہاں تو برہانے کو من کو تم ساتھ دیکھیں, چلو جی آپ اپنے دلیل پیش کرو, کیا ہے آپ کے پاس دلیل. آپ کے پاس اگر کوئی اسلام سے اچھا
सोल्यूशन है तो दे दो, हम वो मान लेते हैं, कोई बात नहीं, मकसद तो निजात ही है ना। अच्छा चलो कुरान से अच्छा आपके पास नहीं है, आप कहते हो जी कुरान से अच्छा तो मेरे पास नहीं है, लेकिन ये कुरान भी कोई इतना ख़ास नहीं है, ये बस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इधर उधर से सुनी बातें पेश कर दी। तो कुरान 5 मकामात पर चैलेंज करता है इंसान। सूरह तूर में कहता है कि ठीक है अगर ऐसी बात है तो ले आओ, कि घड़ा हुआ कलाम है तो तुम भी पेश करो, घड़ा हुआ ही लगता है तो इतनी बड़ी कौन सी बात है, ले आओ तुम भी। सूरह बनी इसराइल में कहता है कि भाई अच्छा चलो ऐसा करो जिन्नों इनसे जमा होकर पेश कर दो, जिन्नों को भी मिला लो इंसान, तुम लोग जमा करके पेश कर दो। नहीं कर सकते, अल्लाह ताला चैलेंज रिड्यूस करता है। सूरह हूद में अल्लाह ताला कहता है चलो ऐसा करो 10 सूरतें बना लो, पूरा कुरान नहीं ला सकते, 10 सूरतें बना लो। और कुरान की सबसे छोटी सूरत औदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्ली लिफसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। 3 आयात ऐसी, 10-3 आयात बना के, 10 सूरतें बना के ले आओ, 3 आयात के ले आओ, चलो। अच्छा नहीं, अल्लाह ताला सूरह यूनुस में मजीद रिडक्शन करता है, अल्लाह ताला कहता है एक ले आओ, एक नहीं ला सकते। और सूरह बकरा में आखिरी और हतमी बात, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़लना अला अब्दिना फअतू बिसूरतिन मिन मिस्लिही वदऊ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। कभी अगर तुम्हें शक है इसके बारे में जो पेश करें तो एक सूरत बना के ले आओ और जिसको दिल करता है बुला लो अल्लाह के सिवा अपनी मदद के लिए। और आगे अल्लाह ताला फरमाता है फाइल लम तफाल, और अगर तुम ये नहीं कर सके वलन तफालू, और तुम ये हरगिज नहीं कर सकोगे, फतकुन्नार लती कूदुन्नास वल हिजारतु वद्दफ़ल्ला, तो डर जाओ इस आग से जो तैयार की गई है इंसानों के लिए और पत्थरों के साथ, यानी ऐसी आग जो पत्थरों को भी झुलसा के रख देगी, तोड़ के रख देगी। ये है कुरान का चैलेंज। कुरान कहता है कि है हिम्मत, इसको इनकार करते हो, इसको घड़ा हुआ कहते हो, इस पे तुम अपने इतराजात पेश करते हो, ठीक है फिर अगर है तुम्हें हिम्मत ले आओ, फिर ऐसी कोई कुरान बना कर ले आओ, 10 सूरतें ले आओ, 1 सूरत ले आओ, और अगर नहीं ला सकते हो तो फिर तुम लोगों की खैर। तो ये एक जो है वो कुरान का वो था, आप ये समझें कि छोटा सा तारुफ था। अब अगर आप कहते हैं तो हम आगे चलते हैं, अगर आप कहते हैं तो आज की नशिस्त ऐसा करते हैं कि सूरह जो वो है फातिहा वो शुरू कर लेते हैं आज, या अगर आप कहते हैं तो अगली बार करेंगे, जैसे भी आप हैं, मुझे तो नहीं। अपनी बात है, ऐसे ही बात है, ठीक है। तो फिर हम यहाँ तक ही रहने देते हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ है जो भी हमने पढ़ा, जो भी हमने सुना, जो भी हमने सीखा, अल्लाह ताला उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इसमें जो भी अच्छी बातें थी वो अल्लाह ताला की तरफ से थी, और जो भी गलतियाँ कोताहियाँ थी वो सब मेरी तरफ से थी, और अगर इसमें कोई गलत बात है तो मैं बिल्कुल उसे रुजू करने को तैयार हूँ। मैं अपने जो भी इसमें गलती है मैं बिल्कुल उसको मानने को तैयार हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन मैंने यहाँ पर जो भी बातें बयान की हैं वो कोई भी बात मेरी अपनी तरफ से नहीं थी। मेरा मकसद यहाँ पर ये नहीं था कि मैं आपको इम्प्रेस करूँ, ये तमाम बातें हुई हैं जिस पर तकरीबन तमाम उलमा जो हैं वो मुत्तफ़िक़ हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे दिलों को, हमारे सीनों के अंदर जो दिल है उसको कुरान के नूर से मुनव्वर कर दे, उस कुरान को हमारी ज़िंदगी के लिए हिदायत बना दे, और हम एक ऐसा मुसलमान बनाए जो अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात पर चलते हुए दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाए। व सल्लल्लाहु ताला अला खैरिल खल्क़ अजमईन बिरहमतिक या अरहमर राहमीन व आखिर दावान अल्हम्दुलिल्लाह। इस पे सब तो बता दें कि अगर नेक्स्ट जुमा इंशाल्लाह हम सूरह फातिहा जो इसके स्टार्ट करेंगे तो आपसे गुजारिश है कि आप इसे देखें और हाँ इंशाल्लाह हम लोग जो है बिल्कुल जैसे भाई ने कहा कि हम लोग इंशाल्लाह अगले जुम्मे को जो है सूरह फातिहा स्टार्ट करेंगे। एक चीज़ और मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि इस तर्जुमे के दौरान कोई भी बात जो है वो फ़िकी नहीं की जाएगी, यानी मैं यहाँ पे बैठ के आपको ये नहीं बताऊँगा कि नमाज़ कैसे पढ़नी है, वो आप सबको पढ़नी आती है, ना ही मैं आपको यहाँ पे बैठ के ये बताऊँगा कि कौन सा आलिम अच्छा है कौन सा बुरा है, ना ही मैं आपको यहाँ पे बैठ के ये बताऊँगा कि कौन से इमाम के पीछे चलना है और कौन से के पीछे के नहीं चलना है। इस पर बहुत बहसें हो चुकी हैं, इस पर बहुत बातें हो चुकी हैं, अगर आपको पढ़ना सुनना है तो नेट भरा पड़ा है। हम यहाँ पे बैठ के जो हमारे रोज़मर्रा की चीज़ें हैं, कुरान जिसकी तरफ दावत देता है और जो कुरान की हिदायत है, हम इंशाल्लाह उस पर बात करेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि आप ज्वाइन करें और मेरी हिदायत के लिए भी दुआ करें और मेरी इस्तकामत के लिए भी, और ये दुआ करें कि मैं इंशाल्लाह जो कुरान का जो बात है जो तर्जुमा है वो अच्छे तरीके से पेश करने के काबिल हो जाऊँ। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।